afternoon to esteemed dignitaries and my respected staff members. First and foremost, I would like to extend my heartfelt thanks to our esteemed director, to the management staff, and a warm and sincere appreciation to our dynamic principal, Mrs. Navneet Devgan, and I would like to extend my gratitude to Mr. Ravi Kumar, our deputy director, whose efforts behind the scenes are marvelous to enhance the quality of education that we are providing. So I am very excited to share one thing which was mentioned by the ma'am also, that the mentor's talk. What does it mean? The mentor's talk is a step towards the professional growth. And this inspiring initiative has been taken by our esteemed Deputy Director, Mr. Ravi Kumar. This initiative has been taken to aim of empowering and enhancement of the professional development of our teaching staff. The initiative officially began on 10th of December 2023, and the first video was proudly uploaded on YouTube on 16th of December 2023. By uploading the first video of Mentor's Talk on YouTube, the school has expanded its reach beyond the classrooms, offering valuable guidance and inspiration to educators globally. It fosters a community. What type of community? Where the teachers are both, even the mentors and even the learners also, which promote a culture of collaboration and excellence in the education. I'm proud to announce that we have uploaded our 9th video in this series yesterday on 16th of September 2024. To my fellow staff members, your hard work and commitment can never be forgotten. And lastly, a special thanks to Ms. Komalpreet Kaur for the gracious, even exaggerated welcome, for setting a wonderful tone for today's event. Do you know why I told it exaggerated? Yes, ma'am, please. What is exaggeration? It means a hyperbole. Hyperbole. This is a literary term. जब हम किसी चीज को वो जो है उससे डबल करके बता दें, please ma'am, उससे हम डबल करके बता दें. Still, I am a learner. I'm not a मतलब a great personality that do not need anything to learn, right? So I'm always a learner. So let's start with the great set by the Maria Montessori, an Italian physician and an educator. The greatest sign of a success for a teacher is to be able to say, when a teacher will say that the children are now working, if I did not exist. Even I'm not existing in the class, or if I'm not existing in the session, then even then I can say that my students are working, right? So I send you a message to bring up to come up with a pen and a diary. So our session is to lesson plan observation rubrics. So Ajay sir, when I tell you, just to record the time, you all are given 2 minutes to check that how much you are able, or how much you are expert to observe yourself. Because the first observation will start from yourself always. So aapko karna kya hai? Quick think and make 10 points where to observe any expert or any mentor in your class, right? So think about it. Ajay sir, time starts now. The time starts now. At right 2 minutes, please tell me. All the teachers will pen down. What parameters are the rubrics where you are to be observed or I have to be observed?
इन अ क्लास. The non-teaching teachers, मैम अलका एंड अजय सर, आप लोग लिख, आप लोग ऐसे पॉइंट्स आप हमें लिखे कि वेयर यू आर टू बी ऑब्जर्व. आपको अगर एक स्पोर्ट्स ग्राउंड में, एक म्यूजिक रूम के अंदर आपको अगर ऑब्जर्व किया जाता है, व्हाट पैरामीटर शुड बी देयर, ऐसी कौन सी रूब्रिक्स और ऐसे कौन से पैरामीटर हो जिसपे आपको ऑब्जर्व किया जा सकता है. और हर वो चीज जो आप अपने प्लेटफॉर्म पे, वेदर इन द क्लास और वेदर इन द ग्राउंड और वेदर इन द म्यूजिक रूम, हर वो चीज जो आप वहां पे अपने आप को बेस्ट दिखाने के लिए, अपने बच्चों को एक बेस्ट आउटकम देने के लिए, बच्चों में से एक बेस्ट आउटकम निकालने के लिए आप लोग यूज करते हैं, दोज ऑल आर द पैरामीटर्स दैट आर टू बी ऑब्जर्व. दिस इज अ हिंट फॉर यू पीपल. टाइम प्लीज स्टॉप राइटिंग. अब ये जो शीट जहां पे आपने लिखा है, जस्ट टेयर इट आउट एंड सबमिट इट टू अजय सर आफ्टर द सेशन. देन वी विल टेल यू दैट वेयर वी पीपल आर लैगिंग, दैट आर स्टूडेंट्स आर लैगिंग बिकॉज ऑफ अस, राइट? सो लेट्स डाइव इनटू द 10 की पॉइंट्स वेयर वी हैव टू बी ऑब्जर्व और वेयर द एलिवेशन ऑफ द टीचिंग कैन बी इंप्रूव्ड. सो let's preview that all the 10 key points where we have to discuss. Keep it in your mind, no need to write them, that the lesson planning, what is the importance of a lesson plan. Then coming to the learning resources and activities, clarity of expectations, teacher's talk, feedback and error correction, praise and encouragement, testing prior knowledge, monitoring and use of the board. This is very crucial and important thing. And at last but not the least, this is the whole way of delivering a lesson, that is the management in term of classroom, management in term of disruption, and management that is very important in term of time. So let's begin with the first point, that is lesson plan. So let me remove the word lesson. I'm going to talk about the plan. Planning of anything is the backbone of its effectiveness. In the same manner, lesson plan itself is the backbone of its effectiveness. An effective teaching is always depend upon an effective lesson plan. अब एक इफेक्टिव लेसन प्लान और एक प्रॉपर स्ट्रक्चर्ड प्लान किसको हम बोलेंगे, क्या होगा? एक इफेक्टिव लेसन प्लान वो होगा इफ ऑल द आउटलाइंस, हर एक सेगमेंट को हमने आउटलाइन किया, हर एक सेगमेंट को एक प्रॉपर टाइम दिया है कि मुझे अपने लेसन को डिलीवर करना है, स्टार्ट करना है, इंट्रोड्यूस करना है, कितना वो टाइम लेगा, राइट? एंड देन अगर इफ आई हैव प्लान्ड एन एक्टिविटी, इवन वी हैव टू प्लान दैट वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट स्लाइड, अगर मुझे कोई एक्टिविटी करनी है तो ये एक्टिविटी इन एक्चुअल कितना टाइम लेगी. अगर आपका वेल स्ट्रक्चर लेसन प्लान है, ईच एंड एवरी सेगमेंट हैज बीन आउटलाइंड एंड इट हैज बीन अलॉटेड अ टाइम, देन इट विल बिल्ड अ ह्यूज सेल्फ कॉन्फिडेंस अमंग यू. आप कहीं पे भी घबराएंगे नहीं कि ये वाली चीज है, स्टूडेंट आस्क मी समथिंग अबाउट दिस, देन हाउ विल आई आंसर, इफ इट इज स्ट्रक्चर्ड एंड वेल प्लान. कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट वन इज लर्निंग रिसोर्सेज, नॉट ओनली एक्टिविटी, लर्निंग रिसोर्सेज. मुझे अपनी क्लास एग्जीक्यूट करनी है, मुझे अपना क्लास एक्सटेंड करना है, an observer is sitting behind the class. Have you planned your resources? Which type of resources do I need? मैं इंग्लिश पढ़ाता हूं, किस टाइप के रिसोर्सेज मुझे चाहिए? बोर्ड, मार्कर,
और चॉक एंड डस्टर बुक लेसन प्लान नोटबुक एनी एडिशनल ऑडियो विजुअल एड्स एनीथिंग. तो मुझे रिसोर्सेज मेरे प्री प्लान करने हैं कि वेदर आई नीड अ बुक और आई कैन डिलीवर द होल लेसन विदाउट द बुक, राइट. व्हाट टाइप ऑफ वीडियो आई नीड, मुझे नाउन पढ़ाना है मैं प्रोनाउन की वीडियो लेके चला जाऊं, वेदर विल दैट बी इफेक्टिव और नॉट, नेवर, राइट. देन कमिंग टू द एक्टिविटी इन ईच एंड एवरी लेसन. अब जैसे कई बार रवि सर भी बोलते होते हैं कि यू आर नॉट हेमा मालिनी कि कोई आपको 20 मिनट से ज्यादा सुने, है कोई आपने से नहीं, राइट. तो बच्चा आपको मैक्सिमम 20 मिनट सुनेगा. अब उस 20 को 40 में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, हर लेसन प्लान के अंदर एटलीस्ट एक एक्टिविटी वी हैव टू प्लान, दैट कैन बी अ स्मॉलर और दैट कैन बी अ हाई. Then coming to the outline each segment in the same manner कि हमें उस एक्टिविटी को कितना टाइम देना है, किस सेक्शन पे हमें जाके वो एक्टिविटी करवानी है, कहाँ पे जाके हमें, अगर हमने कोई रिसोर्स प्लान किया है, बुक मुझे यूज करनी है, बोर्ड मुझे यूज करना है, कहाँ पे किस जगह पे यूज करना है, that has to be planned. And then if you have planned an activity and you if you have planned effectively your resources, then it will support in your learning styles, right. And next, it will also provide a connection with the real world to you and your learner. Next, number three is teachers talk. Teachers talk. Teacher bolta bahut hai. Hai na? Jo bole na wo kahega teacher. Teacher is always a good orator. Hamesha ek bahut acha vakta hota hai teacher. To hamara adhikar hai, we have to talk. But how much to decide the teacher's talk time, this is a very crucial activity, this is a very critical aspect. Kitna hame bolna hai, kab tak bolna hai, kahan bachchon ko bulwana hai. To jab aap lesson plan kar rahe hain, keep the things in your mind. Aapka bolna agar aapki class mein 30 to 40% hai aur agar aapke bacche इफेक्टिव टॉक के अंदर इमर्स्ड है, एंगेज्ड है फॉर 60 to 70%, योर क्लास विल रन एट इट्स बेस्ट लेवल, राइट. अब टीचर्स टॉक कोई ऐसा नहीं है कि मतलब मुझे बुक के अंदर ही बोलते जाना है, वट एवर इन द बुक. अब आप स्लाइड के ऊपर देख रहे हैं कितने 2-4 वर्ड्स लिखे हैं, मैं कितना उनके बारे में बोल रहा हूं, नथिंग बियॉन्ड योर एक स्क्रिप्टेड लर्निंग, राइट. क्योंकि हमें बच्चे को क्या बनाना है, अगर मैं बोल पा रहा हूं, आप लोग बोल पा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हमें वो टॉक टाइम मिला होगा, दैट्स व्हाई वी कैन टॉक, राइट. देन कमिंग टू द क्लियर स्ट्रक्चर्ड एंड पर्पसफुल. अब बोलने का डज नॉट मीन कि हमें ऐसा नहीं है कि अच्छा कि मैम आप खड़े हुई और आप बोलना शुरू कर दीजिए. हमारा टॉपिक है ऑब्जर्वेशन ऑफ लेसन प्लान रूब्रिक्स. हम बोलना शुरू करते हैं कि सर महात्मा गांधी जो थे वो मतलब धोती कुर्ता पहन के रखते थे, धीरे धीरे उन्होंने खादी के अंदर, जैसे उन्होंने खादी पहनना शुरू किया तो कुर्ता पहनना छोड़ के बनियान पहननी शुरू कर दी. सो दिस इज नॉट योर पर्पसफुल, दिस इज नॉट योर स्ट्रक्चर्ड. और बोलना भी ऐसे शुरू कर दे कि किसी को सुनाई ना दे, क्लियर ना हो, तो आपका टॉक टाइम जो है और आपका जो वर्ड्स है, सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स, दैट मस्ट बी क्लियर. नेक्स्ट, बैलेंस्ड. अभी मैंने जैसे आपको बताया कि आपको कितना बोलना है और हाउ मच इट इज एक्सपेक्टेड दैट आपका बच्चा कितना बोलेगा, राइट. देन जितना भी आप बोले दैट मस्ट बी स्टूडेंट सेंटर्ड. हर बार ये नहीं कि मैं आई कैन स्पीक, आई कैन डू, मुझे ये आता है, ये देखो मैंने वो उस दिन आपको करवाया था, मैंने आपने ये किया था, यू डिड दिस, that must be student centered or that must be cognitive challenged. जो बच्चे के, अच्छा आप लोग समझते हैं, एक तो ब्लूम टैक्सोनॉमी हम लोग पढ़ते हैं, कौन कौन से उसके एस्पेक्ट्स होते हैं, कॉग्निटिव,
और साइकोमोटर्स और इफेक्टर्स। हमें स्टूडेंट के मैक्सिमम कॉग्निटिव एस्पेक्ट को, कॉग्निटिव, इफेक्टिव, साइकोमोटर, समझ गए मेरी बात को, हमें स्टूडेंट सेंटर उसको इसलिए बनाना है कि बच्चे का दिमाग मैक्सिमम भागे, ना कि बच्चे का दिल रोए और हंसे। क्या बात है सर की, बोलने की आवाज और सर के गुनगुनाने की आवाज बहुत अच्छी है। हमें बच्चे को इंप्रेस नहीं करना। अ पॉपुलर टीचर कैन नेवर बी अ गुड टीचर, बट अ गुड टीचर मे नॉट बी अ पॉपुलर। फोर्थ एंड नाउ द स्लाइड नंबर 5, फीडबैक एंड एरर करेक्शन। अब होता क्या है कि एक बार की बात है कि मेरे मम्मा के साथ कोई मेरी बातचीत चल रही थी कि किसी को लेके कि ऐसा करके वो फलाना फलाना बंदा गांव में ना, ही इज नॉट अ गुड पर्सन, वो ड्रिंक करता है, वो लोगों के साथ धोखाधड़ी करता है, ही इज नॉट अ गुड पर्सन। उसको अगले जन्म में भगवान ना बहुत मतलब तंग करेंगे, उसको मरने के बाद ना नरक भुगाएंगे। तो मैंने कहा कि मम्मा ठीक है, ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है भी, मैं आज तो जितने गलत काम करने हैं करके फुल मजे करूं, राइट, और मेरे को 100 साल बाद अगले जन्म में, और वो भी कहते हैं 84,000 यूनिया मेरे को क्रॉस करके जाना है अगली बार इंसान बनने के लिए, सॉरी 84,00,000 यूनिया मुझे क्रॉस करके अगली बार जाना है। मैं कहा 84,00,000 के अंदर मैं तो आधी तो जीरो भूल जाऊंगा, तो 84,00,000 यूनिया क्रॉस करके मैं अगली बार जब इंसान बनूंगा तब जाके मेरे को मिलेगा, इसका दंड मेरे को मिलेगा, इसकी सजा मेरे को मिलेगी कि मैं ड्रिंक करता हूं। मैं कहता फिर तो मैं सुबह से शुरू करता हूं, नहीं ये लाइफ तो एंजॉय करें, 84,00,000 योनियों के बाद किसने देखी। तो सेम थिंग कैन बी इंप्लाइड ऑन ओवर हियर, एक राइट टाइम फीडबैक एंड द स्टूडेंट इज मेकिंग एनी टाइप्स ऑफ मिस्टेक दैट हैज टू बी करेक्टेड ओवर देयर ओनली इन अ वेरी पॉजिटिव मैनर। हर बार हम बच्चे को ये कहें कि नहीं ये तो गलत है, नहीं आपने गलत बोला, गलत बच्चे को नहीं कहें, इसको पॉजिटिव वे में लेकर जाइए कि यस दिस इज द फैक्ट। बट जिस चीज के बारे में हम, जिस कॉन्सेप्ट के बारे में हम बात कर रहे हैं, अगर हम इसको मॉडिफाई करें तो क्या ये ज्यादा बेटर नहीं हो सकता। तो जब बाकियों का पीछे से फीडबैक आएगा ना पूरी क्लास का, हां जी मैम बुक में तो ये लिखा हुआ है, यस मैम मम्मा ने ये बताया था, यस मैम कल आपने ये बताया था, That will enhance your learning. और यही चीज बच्चे के, जब आप उसको रॉन्ग बोलोगे, गलत बोलोगे, बच्चा क्या कहेगा, मेरे तो इस बार गलत हो गया, आज तो मेरे से गलत हो गया था। और जैसे आपने बोला कि नहीं नहीं हाँ वेरी गुड, ये बिल्कुल सही था, लेकिन इसको इस तरह से और ज्यादा सही किया जा सकता है, तो बच्चा इनिशिएटिव लेगा, उसका एक प्रोग्रेसिव, उसका एक ग्रोथ माइंडसेट हो जाएगा कि यहां तक तो मेरा सही है, अगर मैंने बोल दिया तो आगे सर या मैम उसको कनेक्ट करके और आगे की तरफ उसको ले जाए तो मेरे को याद हो जाए। मैं आपको एक बड़ा इंसिडेंट बताता हूं, आप लोगों को कुछ काफी सारे टीचर्स को तो बताए, फिफ्थ क्लास में बच्चा है कोमल, फिफ्थ डायमंड, बड़ी बार वो रोने लग जाती है, कहती मुझे डर लग रहा है, मुझे पता नहीं क्या हो रहा है, ऐसे करके वो रोना शुरू हो जाती है। तो एक दिन का इंसिडेंट मैं बताता हूं, मैंने अनीता मैम को बोला कि मैम उसको मेरे पास भेजवा, क्या बात, तो कहते सर उसका ना एसएस का टेस्ट है तो वो घबरा रही है बहुत ज्यादा, वो डायरेक्टली नहीं बोल रही। तो मैंने उसको बुलाया, मैंने उसको बुला के और मैंने कहा कि बेटा इस तरह से आप अपने टेस्ट को शॉर्ट कर सकते, शॉर्ट करके, और मैं बस उसको मैंने थोड़ा सा 2-3 क्वेश्चंस की गाइडेंस दी, वापिस गई वहां जाके वो आविका को पता क्या कहती, कहती आविका अगर तू अपने पापा से एसएस पढ़े ना तू स्कूल क्या, तू तो वर्ल्ड में टॉप कर जाए। और उसका इफेक्ट आउट ऑफ 26 स्टूडेंट्स एंड क्लास फिफ्थ डायमंड 22-23 बच्चे मेंटस प्लेनेट के बाहर खड़े थे कि सर हमें भी एक क्वेश्चन ये वाला समझना है, सर हमें भी एक क्वेश्चन ये वाला समझना है। तो था क्या आता, उसको भी नहीं था आता, मेरे को भी वो नहीं था, क्योंकि मैंने भी एक टाइम से, फिर वही बात आती है, आई वॉज नॉट प्लान, बट मैंने उसकी नोटबुक ली, मैंने उसको देखा एंड मैम रियली वो बच्चा इतना खुश हुआ था। और उसके बाद आज तक वो बच्चा, मैं अभी सुबह रवि सर से बात कर रहा था तो मैंने कहा सर उसके बाद मैंने उसको रोते हुए नहीं देखा। तो वही तो हमें ग्रोथ माइंडसेट उसमें डालना है। लेकिन अगर हर किसी को यही फीडबैक देंगे तो देखो रोज रोज तो दाल भी नहीं अच्छी लगती।
तो योर फीडबैक मस्ट बी डिफरेंशिएटर. सो कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, स्लाइड नंबर 6, प्रेज. अब किसी बच्चे की प्रेज आप कैसे कर सकते? क्या मैं ऐसे प्रेज कर दूं कि वो व्हाइट टी शर्ट वाले सर बैठे उनके साथ में जो चश्मा लगा के मैम बैठे, मैम आप बहुत अच्छे हो. अब हो सकता है दोनों तरफ वाली मैम ने चश्मा लगा रखी हो, मैंने राइट लेफ्ट तो नहीं बोला. सबसे बड़ी प्रेज बच्चे की कौन सी होती है? उसका नाम. यही बोल दो कि आरती मैम आप आज बहुत सुंदर लग रहे. इसी का मैं आपको एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देता हूं. टू बी वेरी क्लियर, मैं आपको ये डिस्क्लोज करता हूं कि जो कल मैम ने बोला था ना कि जो हम ज्यादा खाना खा ले, कई बार ज्यादा फास्ट फूड खा ले, हमारा पेट भरना शुरू हो जाए, अंदर से मतलब अकड़ना शुरू हो जाए, तो उसको सेट कैसे करना है वो हमको सर को पता है. मेरा नाम लिया, मेरी प्रेज की, मेरे अंदर कीड़ियां दौड़ गई. मैं अपने आपको रोक नहीं पाया और मैंने दबा दबा दिमाग लगाया कि किस तरह से इसको बिठाया जा सकता और हम लोग क्या करते, और फटाफट से आंसर दे दिया. तो क्या हम ये चीज अपनी क्लास में इंप्लीमेंट कर सकते हैं? और जब वो बच्चा जो कभी नहीं बोलता, कभी नहीं बोलता, वो बच्चा अगर बोलना शुरू हो गया तो प्लीज रीड द लास्ट पॉइंट, प्लीज रीड इट लाउडली. मुझे ना बोल दो कि सर ये मेरा बच्चा मेरे से बिल्कुल नहीं डरता. एम आई राइट? और यही चीज उसके अंदर सेकेंड पॉइंट बिल्ड करेगी, दैट इज हेल्प्स बिल्ड द कॉन्फिडेंस अमंग टीचर एज वेल एज द स्टूडेंट. बच्चे का टीचर पे कॉन्फिडेंस और टीचर का बच्चे के ऊपर कॉन्फिडेंस. बस ये कुछ छोटी छोटी चीजें हैं जो आपकी ऑब्जर्वेशन और आपकी ऑब्जर्वेशन के बिहाफ पे आपकी क्लास की इफेक्ट. नेक्स्ट वन इज द स्लाइड नंबर 7 इज टेस्टिंग प्रायर नॉलेज. अब मैंने स्टार्टिंग में आपको एक एक्टिविटी दी थी, कौन सी? Write 10 key points where you are to be observed. That was your prior knowledge test. आपको इसके बारे में कितना पता है? Then you can differentiate that what I know and then what I come to know. मुझे अब क्या सीखना और है? Right? तो जो टेस्टिंग ऑफ प्राइम नॉलेज है ये अपने आप में बहुत ही क्रूशियल है. एक बच्चे को पहचान पाना, एक 60 बच्चों की, 40 बच्चों की, 30 बच्चों की गैदरिंग के अंदर ये पहचान पाना कि मेरे बच्चों का लेवल क्या है बिफोर एंटरिंग इन द क्लास, घर पे बैठ के, तो उसका प्रायर नॉलेज टेस्ट करना, और वो भी उसी टॉपिक से रिलेटेड. ऐसे नहीं भी आपको कार चलानी आती है और मुझे चैप्टर करवाना है मुगल, वहां तो घोड़े दौड़ाने, राइट? और ऐसा भी नहीं कि मेरे को करवाना है अकबर, मैं कहता हूं घोड़ा चलाना आता है. तो राइट क्वेश्चन डिसाइड करना, दैट इज वेरी क्रूशियल. एंड इवन बहुत ये क्रिएटिव आस्पेक्ट है अपने आप में, आप किस तरह के क्वेश्चंस पुट अप करते हैं. नेक्स्ट कमिंग टू द टेलर्ड लेसन प्लान. और यही चीज आपके अंदर जो आपका लेसन प्लान है उसकी जो प्लानिंग है उसको इफेक्टिव और उसको टेलर करें, राइट? एंड देन अगर आपने ये पूछ लिया कि अकबर बीरबल की कहानी सुनी है, वो एक बीरबल की खिचड़ी वाली कहानी सुनी है? बीरबल जब वो खिचड़ी पकाता है तो किसके लिए पकाता है? अकबर के लिए. अकबर का उसको नाम पता. अच्छा, अकबर के बारे में आपको और क्या कुछ पता है? अब उसको तो यही पता है भी अकबर जो था जी वो को ज्यादा सियाणा और इंटेलिजेंट नहीं था, लेकिन उसका जो वो था मंत्री था बीरबल, वो बहुत इंटेलिजेंट था और सारा उसका राजपाट जो था वो उसी के सारे चल रहा था, राइट? तो बच्चे के मन में क्यूरियोसिटी आ जाएगी. अच्छा, इसके अलावा अकबर भी इतना सियाणा था कि 14 साल की उम्र में राजा बन गया. कितना इंटेलिजेंट बंदा था, देखो 14 साल की उम्र में. यहां हमारे बच्चा 10th क्लास में पढ़ रहा है और वो 14 ईयर्स की एज में राजा बन गया, राइट? देन डिफरेंशिएटेड इंस्ट्रक्शन. ऐसा नहीं कि अकबर के बारे में आपने खिचड़ी पूछी, अच्छा उसकी खिचड़ी वाले उसमें हांडी में क्या था? नहीं, आपके क्वेश्चंस में एक डिफरेंशिएशन होना बहुत जरूरी है जो आपको यह बता दे कि मेरे किस लेवल के बच्चों को क्या आता है, किस लेवल के बच्चों को क्या आता है. तब जाके हम उन बच्चों को डिफरेंशिएट कर पाएंगे कि इस बच्चे को असिस्टेंस मुझे किस लेवल पे देनी है और इस बच्चे को असिस्टेंस किस लेवल पे देनी. कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड,
नंबर एट मॉनिटरिंग, फिर दोबारा वही बात आती है फीडबैक एंड एरर करेक्शन, थोड़ा सा उसके साथ इसको रिलेट करने की कोशिश करना कि अगर बच्चे ने अब पढ़ा और उसके बाद में हमने दो दिन बाद उसको चेक किया कि उसने क्या पढ़ा, तो विल इट बी इफेक्टिव? तो राइट टाइम मॉनिटरिंग इज वेरी मस्ट टू एग्जीक्यूट टू रन अ इफेक्टिव लर्निंग इन द क्लास। यही जो चीज है आपकी राइट मॉनिटरिंग। कई बार क्या होता है कि अब जैसे मैंने बोल दिया कि आपकी जो लेसन प्लानिंग है वो लेसन प्लानिंग आपने अभी करके लानी है और कल हम आपकी लेसन प्लानिंग देखेंगे, राइट? मैं कल आपकी लेसन प्लानिंग सबमिट कर दूं, हफ्ते बाद उसका फीडबैक दूं, आपने क्या लिखा था आप खुद ही भूल जाओ, राइट? तो खुद भूल जाओगे तो उसके अंदर जो मिसकंसेप्शंस है, आज मैंने आपको सारा डिलीवर कर दिया, राइट? और उसके बाद में मैं आप लोगों को यही काम देता हूं कि आपने इन की पॉइंट्स को बेस मान के आपने एक अपना इफेक्टिव साथ तीन चार सेक्शंस का लेसन प्लान डिलीवर प्लान करके लाना है, वार्म अप, रैप अप, प्रोसीजर एंड होमवर्क। चार सेक्शंस में आपने अपने होमवर्क को टाइमली बांट के लाना है और मैं हफ्ते 10 दिन बाद उसको चेक करूं या फिर अभी मैं आपको करने के लिए दे दूं आधा घंटा हम वेट करें और उसके बाद में हफ्ते बाद में आपको चेक करके दूं, आपकी नोटबुक्स की तरफ मैं देखूं ना आप कर क्या रहे हैं, तो क्या आपका मिसकंसेप्शन उसके अंदर वो आपको कहीं ना कहीं एक बैड लर्निंग की तरफ नहीं ले जाएगा, राइट? जो आपको आज मैंने बोला उसमें जो मिसकंसेप्शन है वो आपकी अभी जाके सेट हो सकती है, तो इसके लिए एक टाइमली सपोर्ट बच्चे को देना बहुत जरूरी है। और वही सपोर्ट जो है, आप समझते हो गेज, गेज क्या होता है, गेज समझते हो, टू असेस और मेजर समथिंग। अब सर ने जो बोला असेस क्या होता है, असेस इज मॉनिटरिंग, राइट? मतलब उसको जैसे गाड़ी में आप लोगों ने देखा एक उसमें ऑयल गेज होता है, फ्यूल गेज होता है, वो आपको टाइम टू टाइम उसकी प्रोग्रेस बताता रहता है कि कितना फ्यूल पड़ा और कितना हमने और डलवाया, कितना लो हो गया, वो उसको कंटिन्यूअसली बताता है, राइट? इवैल्यूएशन तो हम लोग एग्जाम में कर ही लेते हैं और इवैल्यूएशन भी इफेक्टिव तभी होगी अगर आप उसका असेसमेंट करते हो, असेस करते हो उसको, राइट? कमिंग टू द नेक्स्ट स्लाइड, स्लाइड नंबर 9, यूज ऑफ बोर्ड। ये अपने आप में एक बहुत ज्यादा क्रूशियल और एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। मैं जब डीएमए में पढ़ाता था एक छोटा सा बच्चा फोर्थ क्लास का, सुपनदीप को जानते हो? इसी के साथ में एक बच्चा था छोटा सा, पढ़ने लिखने में कोई बहुत अच्छा नहीं था, ही वाज नॉट गुड एट स्टडीज, बट उसके आर्ट एंड क्राफ्ट बहुत अच्छे। वो बच्चा सॉफ्ट बोर्ड के लिए मेरे लिए एक छोटा सा पोस्टर बना के लाया था कि सर सॉफ्ट बोर्ड पे लगा दो प्लीज। अब वो पता क्या लिख के लाया, आप लोग अभी नवरात्रे आने वाले हैं, अभी क्या है कि सभी टीचर्स का कंसर्न आने वाला है कि सर नवरात्रे हैं तो हम ब्लैक नहीं पहनते, क्यों नहीं पहनते मैम, क्यों नहीं पहनते ब्लैक? इसको थोड़ा ऐसे समझा जाता है कि ये थोड़ा नेगेटिविटी वाला या नेगेटिव कलर है जो रेड है पिंक, उसको ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती है और इसको थोड़ा अशुभ कलर में माना जाता है, इसको अशुभ माना जाता है। अगर आज मैं यहां खड़ा हूं और आप लोग यहां बैठे हैं तो किसी काले रंग की वजह से बैठे, मानते हो इस बात को? आजकल हम लोग नो डाउट थोड़ा सा मॉडर्नाइज हो गए हैं तो हमने मार्कर और व्हाइट बोर्ड यूज करना शुरू कर दिया, तो मार्कर कौन से कलर का है, तो फिर नवरात्रों में वो भी नहीं यूज करेंगे, राइट? चलो जी, हमने ग्रीन बोर्ड यूज करने शुरू कर दिए विद द चॉक्स, क्या वो इंपैक्ट और वो क्लैरिटी जो ब्लैक पे आती थी वो ग्रीन पे आ रही है? नो सर। तो उस बच्चे, वो बच्चा मेरे लिए पोस्टर बना के लाया था, कहता कि यही वो काला रंग, कहते हैं कि काला रंग अशुभ है, सॉरी मैं भूल गया था, अब याद आया मेरे को, कहते हैं कि काला रंग अशुभ है, बस यही काला रंग है जिसने मेरे सामने मेरे टीचर को खड़ा किया था और उसने ये मेरे को जो पोस्टर था टीचर्स डे पे गिफ्ट किया था। यही बोर्ड, यही काला रंग या ग्रीन कलर, ये जो है बोर्ड हमारा, ये हमारी लर्निंग के अंदर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। किस टाइम पे हमें क्या लिखना है, हमें स्टार्टिंग के अंदर जैसे मैंने आपको एक प्रीव्यू दिया था व्हाट वी हैव टू लर्न, आप स्टार्टिंग में अपना उठाइए और उसको आते यहां पे एक लिस्ट
बनाइए, चेकलिस्ट बनाइए कि हमें आज क्या करना है, इंट्रोडक्शन ऑफ मुगल एम्पायर, देन क्रोनोलॉजी ऑफ मुगल एम्पायर, टाइमलाइन ऑफ द मुगल एम्पायर। आप चार चीजें यहां पे लिखिए कि मुझे विद इन दिस 40 मिनट मुझे क्या करना है। लिखिए, एक हो गया, टेक इट, वी हैव डन इट, एनी डाउट आस्क द क्वेश्चन, दैट इज कॉल्ड द असेसमेंट एंड इवैल्यूएशन। देन नेक्स्ट पॉइंट हो गया, टिक, उसको टिक कीजिए, आस्क द क्वेश्चन, जिनको हम लोग रैप अप बोलते हैं। रैप अप डज नॉट मीन कि आपका लास्ट में ही रैप अप सारा हुआ, आप एक कॉन्सेप्ट को स्टार्ट कर रहे हैं, वो वही खत्म हो रहा है, उसको वही रैप कर दीजिए, कम टू द नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट वन इज लास्ट बट नॉट द लीस्ट, मैनेजमेंट। अब किसी चीज को मैनेज करना, छोटी क्लासेस में क्या प्रॉब्लम होती है कि मैम क्लास में एंटर हुए कि बच्चे ऐसे निकल के आते हैं जैसे पंजाबी में कहते ना, पिंडा दे छत्ते दे विच उंगल पा ली हो, गेट खोला नहीं कि बच्चे आते हैं कि गुड मॉर्निंग मैम, गुड आफ्टरनून मैम, और आके मैडम को ऐसे चिपक जाते हैं ठा करके। अब मैडम कंफ्यूज की वेदर टू एंटर इन द क्लास और बैक फ्रॉम द क्लास, मुझे क्लास में जाना है कि बाहर जाना है, क्या करना है, बच्चों ने तो वही पकड़ लिया, अंदर तो जाने नहीं दे रहे। चलो, वो आपका एक बिलोंगिंगनेस है आपके आपके साथ बच्चों का, दैट इज अ गुड थिंग, मैं उसको बुरा नहीं मानता। बट व्हेन यू एंटर्ड इनटू द क्लास, अब आपका मैनेजमेंट डज नॉट मीन कि जैसे बीइंग अ टीचर हम लोग ऐसे बैठे हैं शांत चुपचाप, जब सिर्फ जहां पे जरूरत है वहीं हम बोल रहे हैं, अदरवाइज वी आर नॉट टॉकिंग मच, बट बच्चा तो ऐसा नहीं बैठता, राइट? तो बच्चे को एक प्रॉपर मैनेज्ड वे में कैसे मैनेज करना है। क्या बच्चा अननेसेसरी आपके पास आके ऐसे करके खड़ा हो गया टेबल पे, उसे कैसे रोकना, दैट इज कॉल्ड मैनेजमेंट। तीन तरह का मैनेजमेंट है और वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और उसके अंदर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट द थर्ड वन, दैट इज द टाइम। जो आपने प्रिस्क्राइब्ड टाइम अपने लेसन प्लान के अंदर आपने प्लान किया है उसको कैसे मैनेज करना है, बीच में बड़ी सारी इंटरप्शन, बड़ी सारी डिस्ट्रप्शन आती हैं, उस टाइम को मैनेज करने के लिए उस डिस्ट्रप्शन को कैसे मैनेज करना है, ये दो चीजें मैनेज हो गई, तीसरा क्लासरूम ऑटोमेटिकली। ऑल अबाउट फ्रॉम माय साइड, लेट्स रिव्यू वंस अगेन, वी हैव डन लेसन प्लानिंग, लर्निंग रिसोर्सेज एंड एक्टिविटीज, क्लैरिटी ऑफ एक्सपेक्टेशन, दैट इज द वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट, वन ऑफ द मोस्ट क्रूशियल पॉइंट which we have to do in our classes. मैंने जानबूझ के वहां से छोड़ा था, और जब स्लाइड नंबर 2 से मैंने बोला 3, आ गई वहां पे 4, तो आपके लिप्स जो थे वो ऑटोमेटिकली बोलने शुरू हो गए थे कि थर्ड तो है ही, थर्ड कहां गई। बीइंग अ टीचर आप भी अपने बच्चों के लिप्स ऐसे पढ़ सकते हैं कि बच्चों के लिप्स ने क्या बोला, राइट? एंड देन वी हैव डिस्कस्ड अबाउट द टीचर्स टॉक, फीडबैक एंड एरर करेक्शन, प्रेजेंट एनकरेजमेंट, टेस्टिंग प्रायर नॉलेज, मॉनिटरिंग, यूज ऑफ बोर्ड्स एंड मैनेजमेंट इन टर्म्स ऑफ क्लासरूम, मैनेजमेंट इन टर्म्स ऑफ डिस्ट्रप्शन एंड मैनेजमेंट इन टर्म्स ऑफ टाइम। सो कमिंग टू द लेफ्ट बिहाइंड द टॉपिक, क्लैरिटी ऑफ एक्सपेक्टेशन, आई थिंक इसको मुझे एक्सप्लेन करने की ज्यादा जरूरत नहीं। जिस एस्पेक्ट से और जिस इंटेंशन से हमने इसको छोड़ा था, होप सो आपने वो, आपको वो बहुत ज्यादा अच्छे से समझ में आ गया होगा और आप इस चीज को असेस भी कर चुके होंगे। आप जब क्लास में जाते हैं, बच्चा ब्लैंक है, बच्चे के अंदर तब तक क्यूरियोसिटी नहीं आएगी जब तक आप उसको बताएंगे नहीं भी आज मैंने करना क्या है, आज मेरी क्लास के अंदर क्या नया होने वाला है। आप जाके बच्चे के मन में एक एक्सपेक्टेशन जगा दो कि आज की क्लास ऐसी होगी जो आपने आज तक नहीं लगाई हो। कैसे? आज हम ये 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 चीजें करेंगे और इसमें से ये चीज तो जो है ना, YouTube पे वीडियोस देखते हैं ना, उसके अंदर कई बार नीचे ना एक कैप्शन आती है लिखी हुई, नीचे कैप्शन लिखी हुई आती है कि द कंक्लूजन इज इन द लास्ट, द सस्पेंस इज इन द लास्ट। तो वो क्या करते हैं, वो भी क्या करते हैं, क्लैरिटी ऑफ एक्सपेक्टेशन। इससे क्या होगा कि फटाफट से आपकी जो पार्टिसिपेशन है वो बढ़ेगी, इसके अंदर आपका लर्निंग एनवायरनमेंट जो है वो और ज्यादा एक्सटेंड होगा, क्योंकि बच्चों को पता है कि ये टॉपिक खत्म हुआ उसके बाद अगला टॉपिक इसी से कनेक्टेड है,
जैसे मैं बात करूं अगर मुगल एम्पायर का, फिर दोबारा से एग्जांपल लूं, बाबर मर गया, लेकिन बाबर के मरने से पहले पता था भी हुमायूं जो था वो कहीं ना कहीं रूल के अंदर एंटर हो रहा था। अब ऐसा तो नहीं भी हुमायूं चेयर पे बैठा था, बाबर मरा, सारे मुगल इकट्ठे हुए थे, हुमायूं सर आप आएंगे और गद्दी पे बैठ गए, नहीं ना। तो जब बाबर मरा तो हुमायूं कहीं ना कहीं रोल के अंदर था, राइट। तो उस वहीं से बच्चे का जो इंटरेक्शन, अच्छा सर हुमायूं उसका बेटा फर्स्ट बेटा था कि सेकंड बेटा था, बच्चे के मन में क्यूरियोसिटी आएगी, क्यूरियोसिटी आएगी आपकी पार्टिसिपेशन बढ़ेगी, और पार्टिसिपेशन बढ़ेगी तो हर किसी को अपना रोल, विच एक्टिविटी यू आर प्लानिंग, जो मैंने आपको कहा था कि एक एक्टिविटी जरूर प्लान कीजिए, उसके अंदर हर बच्चे को अपना रोल प्री डिफाइंड होगा। इवन बच्चा आपसे मांग के लेगा कि मैम प्लीज मैं ये बन जाऊं, राइट। सो दिस इज ऑल अबाउट फ्रॉम माय साइड, वी हैव डिस्कस्ड 10 पॉइंट्स, वी हैव डिस्कस्ड 10 पॉइंट्स ऑफ द लेसन प्लान ऑब्जर्वेशन रूब्रिक्स। सो इन कंक्लूजन आई वुड से दैट that these rubrics offer a comprehensive framework of delivering an engaging and effective lesson by planning carefully, using multiple resources, encouraging activities, and maintaining clear communication with the students, we can improve both teaching and learning experiences. So thank you for your participation today, and I hope these insights will help you in your future lessons. So one of the most One of the most popular quote given by the Albert Einstein, that it is the supreme art of the teacher to awaken joy in creative expression and knowledge. So this is very thankful that we are the teacher. Thank you so much. Thank you. मेरा सूरज डूबया है, तेरी शाम नहीं है। मेरा सूरज डुबया है पर तेरी शाम नहीं है, सिर ते ता सिर आए पर इल्जाम नहीं है, सिर ते ता सिर आए पर इल्जाम नहीं है, इन्ना ही बहुत है कि मेरे खून नाल रुख सिंजया, इन्ना ही काफी है कि मेरे खून दे नाल रुख सिंजया, की होया जे पत्तियां ते मेरा नाम नहीं है। इस दिलां दी बंजर भूमि नूं जरखेज करन वाले बाकमाल सैशन लई सर तुहाडा दिल दीआं थां गहराइयां तों धन्नवाद। इस प्रकार के सैशन बहुत ही घट वेखन ते सुनन नूं मिलदे हन, अज असीं इसलिए अपने आप नूं बहुत ही भागा भरिया समझ रहे हां। एक बंद सिपी विचों इह अंदाज़ा लाउणा बहुत मुश्किल हुंदा कि उस विचों मोती निकलेगा या नहीं, पर इस वडमुल्ले ज्ञान तों बाद मैं इह कह सकदा हां कि साडे अध्यापकां नूं जो तुहाडे तरफों ज्ञान मिलिया है उस नाल साडे अध्यापकां दी काबिलियत एक मोती वर्गी चमक लै के आएगी। हुण इस तों अगे मैं स्कूल दे प्रिंसीपल श्रीमती नवनीत देवगन मैम नूं, ललित सर, वीरपाल मैम नूं और संदीप सर नूं निवेदन करांगा कि स्टेज ते आण और अज दे रिसोर्स परसन श्री अंकुश बैनीवाल जी नूं एक यादगार वजों एक पौधा दे के सन्मानित करन, प्लीज सर।